हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। आज हमारे पास 32 इंच का एक एलईडी टीवी आया जिसमें नो डिस्प्ले है। चलिए आपको हम दिखाते हैं। चाहते हैं कि इसमें डिस्प्ले का प्रॉब्लम है कि मदरबोर्ड का। ये आप देख सकते हैं, इसमें बैकलाइट जल रहा है दोस्तों, नो डिस्प्ले आ रहा है। चलिए हम इसको खोलते हैं, ओपन कर रहे हैं इसको। हमारा टीवी ओपन हो गया है। ये इसका मदरबोर्ड है, ये इसका स्केलर है जो आप देख रहे हैं। वो अंदर का जो दिखाया हूँ ना वो पैनल है। कटिंग कर, ये हमारा 12 वोल्ट बन गया। ये हमारा 12 वोल्ट, जो कि 1.8 वोल्ट बन रहा है इसमें। कस्टमर का यहाँ कहना है कि इसमें स्मार्ट बोर्ड लगाना है, नॉर्मल बोर्ड नहीं लगाना है। तो चलिए जल्दी से हम इसमें स्मार्ट बोर्ड डाल देते हैं। ये हमारा पैनल का जेक है, ये आईआर का जेक है, ये एसी का है, ये स्पीकर का है और ये बैकलाइट का है। और इसको हम डिस्चार्ज कर रहे थे। ओके, ये है नॉर्मल मदरबोर्ड। ये देख सकते हैं दोस्तों, आप लोगों को दिखा रहा हूँ, ये नॉर्मल मदरबोर्ड है। अब हम इसमें स्मार्ट बोर्ड डालेंगे। ये है हम लोगों का स्मार्ट बोर्ड, जो इसी को इंस्टॉल करेंगे इस टीवी में। उसके बाद ये स्मार्ट हो जाएगा। चलिए यहाँ पर हम लोग इंस्टॉल कर देते हैं। अब इस स्मार्ट बोर्ड को लगाने जा रहे हैं। एसी का ये हमारा बोर्ड लग गया है। उसके चालू करके आप लोगों को दिखाते हैं। ये हम लोगों ने आप ये देख सकते हैं दोस्तों, हमारा टीवी ओके हो गया। इसमें क्राउन लीक करा आ गया। और जो आप ये देख रहे हैं ना वो मैपिंग का प्रॉब्लम है, ये सर्विस मोड से ठीक होता है। ये देखिए दोस्तों, ये मैपिंग है ना। यहाँ पर हम लोग इसको फिक्स कर देते हैं। उसके बाद मैपिंग को हटाएंगे। हमारा टीवी ओके हो गया दोस्तों। अब हम इसमें स्क्रू टाइट करने जा रहे हैं। स्क्रू टाइट करके होने के बाद अब हम कस्टमर को दे देंगे। हमारा वीडियो आप लोगों को कैसे लगा आप कमेंट करके बता दीजिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के बाद। धन्यवाद।